मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर। यूपी में भी अब तेजी से सक्रिय होगा मानसून। इन इलाकों में जमकर बरसेंगे बादल। आपको बता दें, यूपी में मानसून के प्रवेश करने के साथ ही पूरे उत्तर प्रदेश में बारिश का असर देखने को मिलेगा। फिलहाल शनिवार को पूर्वांचल से ज्यादा बारिश की संभावना है, क्योंकि मानसून इसी रास्ते से यूपी में दाखिल हुआ था। पश्चिमी यूपी के कुछ स्थानों पर गरज चमक के साथ छींटे पड़ सकते हैं। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक यूपी में मानसून की दस्तक के साथ अब ये धीरे धीरे पूरे देश में सक्रिय होगा। मानसून सिद्धार्थनगर में यूपी में दाखिल हुआ है। मौसम विभाग के मुताबिक सामान्य तौर पर यूपी में मानसून 30 जून तक पूर्वांचल में प्रवेश करता है। इसी बार कुछ कारणों से इसमें देरी हो गई। यूपी, बिहार, गोरखपुर सहित पूर्वांचल के कई जनपदों में शनिवार को बादलों ने डेरा डाल दिया। मौसम वैज्ञानिकों ने इस अगले सप्ताह तक जनपद के कुछ स्थानों पर रुक रुक कर गरज चमक के साथ बारिश होने की संभावना जताई है। इस वजह से लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिलेगी और तापमान में भी गिरावट दर्ज की जाएगी। वहीं गोरखपुर और आसपास के क्षेत्रों में शनिवार को अधिकतम तापमान 32 और न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। यूपी में 24 घंटे में तेजी से सक्रिय होगा मानसून। इन इलाकों में होगी भारी बारिश। जाने अपने शहर की पूरी जानकारी। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक पूर्वी यूपी के कुछ हिस्सों जैसे सिद्धार्थनगर, महाराजगंज और गोरखपुर समेत अन्य जिलों में मानसून पहुंच चुका है। आगामी 24 घंटे में आगे बढ़ने की अनुकूल स्थिति बनी रहेगी। ऐसे में लखनऊ समेत कई जिलों में बारिश से तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी। पूर्वांचल में आज जमकर बरसेंगे बादल। पूरे प्रदेश में तेजी से सक्रिय हो रहा है मानसून। मौसम विभाग के अनुसार मानसून जिस रफ्तार से आगे बढ़ रहा है, उसके मुताबिक अगले 24 घंटे में यह पूरे प्रदेश को कवर कर लेगा। शनिवार को जहां प्रदेश में झमाझम बारिश की संभावना है, वहीं उसके बाद 30 जून तक पूरे प्रदेश में बारिश की स्थिति देखने को मिलेगी। इस वजह से तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। यूपी में अभी तक सामान्य से कम बरसात। आपको बता दें, यूपी में अभी तक प्रदेश में सामान्य से कम बरसात दर्ज की गई है। पूर्वी यूपी की अपेक्षा पश्चिमी यूपी में ज़्यादा बारिश हुई है। पूरे प्रदेश में 24.4 मिलीमीटर पानी बरसा, जबकि सामान्य तौर पर 49.5 मिलीमीटर बरसात होनी चाहिए। अब मानसून में इसकी भरपाई होने की संभावना है। मिलते हैं इसी प्रकार की अगली नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।